क्या आप सर्दी खांसी से परेशान हैं? 1 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 बार लें। खांसी और गले की खराश में राहत देता है। गर्म पानी में अजवाइन या नीलगिरी का तेल डालकर भाप लें। बंद नाक और सीने की जकड़न खुलती है। गुनगुने पानी में नमक डालकर दिन में 2 बार गरारे करें। गले की सूजन और दर्द कम होता है। तुलसी, अदरक और काली मिर्च उबालकर काढ़ा पिएं। वायरल सर्दी खांसी में बहुत फायदेमंद है। रात को सोने से पहले 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी डालकर पिएं। इम्यूनिटी बढ़ाता है और सर्दी जल्दी ठीक होती है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और अपने परिवार के साथ जरूर शेयर करें।